नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश, आपका स्वागत है डिक्शनरी सेंटर यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग करंट अफेयर्स 15 में की कर लेंगे, वो भी एमसीक्यू फॉर्मेट में। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, व्हिच टू टेक ओवर फाइनेंस मिनिस्ट्री, कौन जो है फाइनेंस मिनिस्ट्री को टेकअप करेगी? दैट इज़ पीयूष गोयल जी, क्योंकि अरुण जेटली जी का उनका तबीयत अंडर ट्रीटमेंट में चल रहे हैं। और स्मृति ईरानी को भी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल हैंडल करेंगे ओनली। और राजवेंद्र राठौर को जो है इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री दे दिया गया है। अच्छा, द स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हरियाणा एंड और एक कौन सा स्टेट है जो एग्री कर चुकी है जो है आपका नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन जो है एनुअल कवरेज जिसमें 5 लाख पर फैमिली मिलेगा, ठीक है, तो वो कौन सा है? दैट इज आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा मिशन के तहत। वेस्ट बंगाल, असम या उत्तराखंड? आपका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। प्रेसिडेंट कोविंद ने इनॉग्रेट किया ग्लोबल एग्जीबिशन ऑन सर्विस 2018, कहाँ पे? दैट इज़ मुंबई में। कौन से आईएम ने लॉन्च किया भारत इंक्लूसिव इनिशिएटिव? दैट इज अहमदाबाद आईएम। व्हिच कंपनी कंप्लीट एक्विजिशन ऑफ टेलीनॉर इंडिया, वोडाफोन, भारती एयरटेल या रिलायंस? आपका आंसर हो जाएगा भारती एयरटेल। हु लॉन्च किया है रिप्लेस टू एलिमिनेट ट्रांसफैट इन फूड बाई? कब तक ये खत्म हो जाएगी ट्रांसफैट? 2023 तक। इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली इज ऑब्जर्व्ड ऑन 16, 15, 14 मई, तो आपका आंसर हो जाएगा 15 मई, ठीक है। तो गाइस ये था मेजर हाइलाइट्स, तो ज़रूर देख लीजिए और थैंक यू फॉर वाचिंग। अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर कर दीजिएगा। और डेली इसके पीडीएफ वीडियोस अपलोड होते हैं और पीडीएफ जो है मंथ एंड में टेलीग्राम में शेयर होता है। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ज़रूर उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।